दोस्तों लेके आए हैं आपके लिए एक 2019 का सबसे बेहतरीन गैजेट्स जिसका नाम है गैलेक्सी बड्स। जो आप गैलेक्सी बड्स देख रहे हैं और इसके बारे में इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे क्या खास है इसमें और कैसे है ये, क्या सारी स्पेसिफिकेशन है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सचिन गिल और आप देख रहे हैं सेवन सेंस टेक। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपके सामने है गैलेक्सी बड्स जो कि 2018 में लॉन्च हुआ है, यानी कि सैमसंग S10 के साथ ये लॉन्च हुआ है। इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है और इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग। तो देखिए बड़ा प्रीमियम सी क्वालिटी का ये बॉक्स दिया गया है और इस पर बाहर ही दिख रहा है। अगर साइड में देखते हैं 6 आवर प्ले टाइम, क्लियर कॉल क्वालिटी, वायरलेस चार्जिंग के डिज़ाइन फॉर कंफर्ट एंड स्टेबिलिटी। सैमसंग गैलेक्सी बड्स इधर लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं। और यहाँ पे देखते हैं तो लिखा है ब्लूटूथ SRM R170 और इसकी प्राइसिंग है 9,990 रुपये और मैन्युफैक्चरिंग इन वियतनाम लिखा हुआ है इस पर। तो आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देखिए ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बॉक्स दिया गया है। देखिए ये बड्स हैं, पहले निकाल लेते हैं इसको, इसके अंदर देख लेते हैं क्या है। तो इसके अंदर दी गई है आपको एक चार्जिंग केबल जिसे आप चार्ज कर सकते हैं और चार्जर आपको है नहीं। अगर आपके पास गैलेक्सी S10 है या USB-C टाइप का है तो आप उसको कर सकते हैं चार्ज। देखिए इसमें USB-C टाइप दी गई है। इसको रख देते हैं साइड में और देख लेते हैं और क्या है इसमें। तो ये हैं अलग अलग कंफर्ट के हिसाब से आपको दिए गए हैं, जिससे आप जो है अपने अकॉर्डिंग जो है सारी चीज़ों को लगा सकते हैं और देख सकते हैं। इनको रख देते हैं साइड में। इसके अंदर है ये ईयरबड्स और इसको कर लेते हैं ओपन। तो देखिए इसके अंदर रखे हुए हैं ईयरबड्स, इसको कर लेते हैं। ये देखिए लाइट इसमें जली है जैसे ये दिख रहा है और ये कितना अच्छे क्वालिटी के हैं आप ये देख लीजिए। ये टच पैड दिए गए हैं इसमें, क्योंकि मैं इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें जान चुका हूँ। तो इसका ये टच है सिर्फ, इसमें कोई प्ले पॉज का बटन नहीं है, कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ यहाँ पे टच करना है आपको और ये ऑन हो जाएंगे। ये इस पर लिखा है नीचे की साइड R, इसकी साइड यानी कि राइट साइड का है। आप इसको हमेशा इसी तरीके से लगाएंगे। तो बहुत ही छोटे हैं ये। दूसरा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए दोनों की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है दोनों साइड में। और इसमें खास बात ये दिया गया है कि इसमें डुअल माइक दिए गए हैं, यानी कि अगर आप एक इनर माइक है और एक आउटर माइक है, अगर सपोज करिए आप कहीं भीड़ भाड़ वाली जगह में हैं तो आपको कोई भी सुनने में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये एक इनर माइक है और एक ये आउटर माइक है, तो आपकी जो कॉलिंग है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसमें चलेगी। अब ये देखिए ये इसका केस है जिसमें कि आप देख रहे हैं यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे ये रखे चार्ज होते हैं। ये जो पॉइंट है इससे ये कनेक्ट हो जाता है और ये ऐसे इसके अंदर ही खुद ब खुद ये चार्ज होने लगते हैं। आपको ग्रीन लाइट इसमें दिख गई होगी, तो इस तरीके से ये चार्ज हो जाते हैं। सबसे खास बात, अब ये चार्जिंग होने लगे क्योंकि ये रेड हो गया है तो इसलिए चार्जिंग हो रहा है। अब इसको जैसे बंद कर देते हैं, इसमें रखा रहता है, आप इधर देखिए ये भी एक लाइट जल गई है चार्जिंग की। तो सबसे खास बात है जब तक ये इसमें रखे रहे हैं तब भी ये फुल ही मिलेंगे हमेशा आपको क्या है इसको लगाना है इस तरीके से और इसको इनके अंदर 58 mAh की बैटरी दोनों के अंदर दी गई है, जिससे कि ये ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें करेंगे। दोनों अलग अलग पेयर होते हैं। और ये जो है जो खास बात मैं आपको बता दूं, ये इसके अंदर खुद जो है 258 या 54 mm की बैटरी दी गई है। जो ये आप इसको अगर केस रखा है तो केस को भी आप कंटिन्यू चार्ज कर सकते हैं। इसके अंदर खुद में बैटरी है तो ये इसको चार्ज करते हैं। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छे से 6 आवर की इसकी बैटरी दिया गया है जो बताया है। ये इसमें रखे हुए हैं। अब क्या करना है, मैंने इसमें सेटअप ऑलरेडी कर रखा है। ये देखिए गैलेक्सी वेयरवेल इसमें जो है इसका ऑलरेडी सेटअप हो रखा है। यहाँ पे आप देख लीजिए ये दोनों चार्जिंग वगैरह दिखा रखा है सारी चीज़ें।
तो मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए ये फ़ोन के साथ में ऑटोमेटिकली कनेक्ट है, आपको दिख रहा होगा। लेफ़्ट साइड में 100% बैटरी है, राइट साइड में 95% बैटरी है। ये कमाल की बात है, दोनों अलग अलग हैं तो चार्ज नहीं हुए। आई थिंक हमने जो है कोई सा ईयरबड्स जो है राइट वाला वो सही से टच करके नहीं रखा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डबल बूस्ट इसकी कैसे करनी है। इक्वलाइज़र दिया है इसमें, आप क्लियर कर सकते हैं, डायनेमिक कर सकते हैं, जैसा भी चाहें आप इसको यहाँ पे कर सकते हैं। नीचे नोटिफिकेशन टैब दे रखा है कि किस किस चीज़ में आप नोटिफिकेशन करते हैं, टच पैड से क्या क्या काम होता है ये देख रखा है। अगर एक सिंगल टच करेंगे तो प्ले एंड पॉज ट्रैक कर सकते हैं। आप देखिए ये आपको गाइड दिखा रहा है। दूसरा प्ले नेक्स्ट ट्रैक अगर करना है तो आपको डबल क्लिक इस पर करना पड़ेगा। आंसर और एंड कॉल के लिए भी आपको डबल टैप ही करना पड़ेगा। अगर बात करते हैं प्ले प्रीवियस, अगर पिछला आपको सॉन्ग सुनना है तो 3 बार टैप करना पड़ेगा। और इससे नेक्स्ट जो स्टेप है, अगर आप मान लो सेटिंग चेंज करना चाहते हैं तो टैप होल्ड, मतलब आपको सेटिंग चेंज करनी है तो इसे होल्ड करके प्रेस करके रखिए, या कॉल डिक्लाइन करनी है तो उसको होल्ड करके प्रेस करके रखिए। तो कमाल की चीज़ है। लेफ़्ट कमांड, वॉइस कमांड, ये सब जो है इसमें दे रखा है किस तरीके से आपको करना है। तो बहुत ही फाइंड माई ईयरबड्स, ये बहुत ही कमाल का फीचर है दोस्तों। मैं भी अभी देख रहा हूँ इसको। देखिए मैंने लिखा फाइंड माय ईयरबड्स, तो ईयरबड्स जहाँ भी रखे हुए हैं ऑटोमेटिकली साउंड, मैं दोबारा से क्लिक करता हूँ और एक को जो है अपने माइक के पास ले जाता हूँ, जो साउंड इसमें आवाज़ आती है। देखिए बहुत ही ऑसम फीचर है दोस्तों। ये अभी तक मैंने चेक नहीं किया था, तो कमाल है। ये ईयरबड्स अपने आप में अगर मान लो खो जाते हैं तो आपको मिल जाएंगे ये सारी चीज़ें करने के लिए। तो अब इसको स्टॉप कर देते हैं। अब ये देखते हैं कि ईयरबड्स इसके अंदर रखे हुए हैं तब क्या ये हो पाएंगे चेक। मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि ये डिस्कनेक्ट ऑलरेडी हो जाएंगे। जैसे ही आप इसको अंदर रखेंगे इसके, तो ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए दोनों डिस्कनेक्ट हो गया। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कनेक्ट कैसे होते हैं। अब देखिए ये फ़ोन रखा है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, मैंने ये बाहर निकाला और ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। ये देखिए ऑटोमेटिकली राइट एंड लो कनेक्ट हो गए अपने आप में। देखिए कुछ करने की जरूरत नहीं, इतने एडवांस है ये वीडियो। अब आपको अच्छी लगी हो, कमाल की वीडियो। अगर इसकी रिव्यू की बात करें तो मैं इसको यूज़ करना चाहूँगा 10 दिन, 15 दिन या 5 दिन, तब आपको इसका रिव्यू दूंगा। इसका रिव्यू वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपको इसका रिव्यू परफेक्ट तरीके से दूंगा, हर सिचुएशन में दूंगा, क्योंकि मैं एक जिम करने वाला बंदा हूँ। तो मैं आपको ट्रेनिंग के दौरान इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्या ये ऐसा तो नहीं है कि भागते दौड़ते हुए ये ईयर से निकल के गिर जाते हैं, तो बहुत कॉस्टली चीज़ है, तो ये गिरना भी एक चीज़ है। तो ऐसे रिव्यू को देखने के लिए आप मेरे साथ बने रहिएगा दोस्तों। पर ये